गोरखा रेजिमेंट के एक जवान ने क्यों काटा खुद का पैर। दरअसल 1971 में जब भारत और पाकिस्तान के बीच जंग छिड़ी थी, तब गोरखा रेजिमेंट के इयान कार्डोजो की एक ऑपरेशन के दौरान लैंडमाइन पर पैर पड़ गई और उनका पैर पूरी तरह से जख्मी हो गया। डॉक्टर जो आर्मी कैंप में थे उनके पास जरूरी उपकरण नहीं थे, साथ ही उनका पैर काटना जरूरी था, वरना उनकी जान भी जा सकती थी। फिर कार्डोजो ने अपनी खुखरी से खुद का पैर ही काट डाला। उसके बाद उन्होंने उस पैर को दफनाने बोल दिया। लोगों ने कहा अब इयान पहले जैसे नहीं हो पाएंगे, पर इयान ने हार नहीं मानी और रेस में लकड़ी के पैर से भी फिट लोगों को पीछे कर दिया। अगर आप सच्चे भारतीय हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।